आखिर मैजिशियंस ये वाली मैजिक ट्रिक कैसे करते हैं, जिसमें वो रोड पे खड़ी किसी लड़की से एक कॉइन लेते हैं और फिर जब उस कॉइन को आधा खाकर थोड़ी देर मुंह में रखने के बाद बाहर थूकते हैं, तब वो टुकड़ा जुड़कर फिर से कॉइन बन जाता है। एक्चुअली ये मैजिक ट्रिक बेसिक साइंस और मैजिशियंस के तेज दिमाग का कमाल है, जिससे वो अपनी हाथों की सफाई से बहुत इजीली आपको बेवकूफ बना देते हैं। तो देखो, जैसे ही मैजिशियन इस लड़की से कॉइन लेता है, वो उसे बड़ी चालाकी से उसके पास रखे एक स्पेशल कॉइन से बदल देता है, जो आपस में जुड़े हुए दो पार्ट से मिलकर बना होता है, जिससे वो उसे मुंह में डालते ही मोड़ देता है और थूकते समय धीरे से छोड़ देता है।